नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, नक्शबंदिया दुआखाना एंड टू हल्फ़े नुस्खे के चैनल के फॉलोवर्स, आप सब लोगों को नक्शबंदिया दुआखाना एंड ट्रू हल्फ़े नुस्खे के चैनल की तरफ से सलाम पेश करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है, नक्शबंदिया दुआखाना एंड ट्रू हल्फ़े नुस्खे का चैनल आप लोगों के लिए आज़मूदा मुजर्रब नुस्खे लेकर आ रहा है। अल्लाह ताला मेरी इस काविश को, मेरी इस मेहनत को कबूल फरमाए और आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इससे मुस्तफ़ीद होने की तौफ़ीक अता फरमाए। चलें आज के नुस्खे की तरफ आते हैं बिला तमहीद। आज का नुस्खा जो है वे अक्सीर हिचकी के बारे में है। हिचकी क्या है और इसके लिए अक्सीर नुस्खा आपके सामने पेश करने वाला हूँ। हिचकी, हिक कॉफ, यानी जो नुस्खा मैं बयान कर रहा हूँ उसका नाम है अक्सीर हिचकी। नोट फरमा लें, हिचकी क्या है। हिचकी आना दर हकीकत एक अलामत है जो मैदा के फतूर वगैरह से पैदा हो जाती है, लेकिन ये मैदी मर्ज़ है, बल्कि हजाब हाज़र में तशन्नुज होकर वो सुकड़ता है तो हिचकी आती है। असबाब: बच्चों में ज़्यादा खाना खाने, मैदा में दूध के फट जाने और नफक के हो जाने से ज़्यादातर हिचकियाँ आने लगती हैं, लेकिन जवानों और बूढ़ों को बदहज़मी के सबब से ये शिकायत नमूदार होती है। कलेजा जलता है, जिगर के फेल की सुस्ती अमूमन इसके असबाब हुआ करते हैं। इसकी रोकथाम के लिए नक्शबंदिया दुआखाना एंड ट्रू हल्फ़े नुस्खे के चैनल की तरफ से मैं बहुत ही आज़मूदा मुजर्रब नुस्खा आपके पास लेकर हाज़िर हुआ हूँ। इसके अज्ज़ा और मक़दार नोट फरमा लें। अक्सीर हिचकी का नुस्खा दर्ज ज़ैल है। अज्ज़ा: नंबर 1, करमंजी। 1 नंबर करमंजी लेनी है अच्छी किस्म की, 3 माशा। नंबर 2, सिक्का गाय हस्ब ज़रूरत। नंबर 3, जुन बदस्तर 1 माशा। नंबर 4, शहद खालिस हस्ब ज़रूरत। दोबारा अज्ज़ा नोट फरमा लें। नंबर 1 कलमंजी, 3 माशा प्लस 2 माशा, ये 5 माशा कुल लेनी है। नंबर 2 सिक्का गाय हस्ब ज़रूरत। नंबर 3 जुन बदस्तर 1 माशा। नंबर 4 शहद खालिस हस्ब ज़रूरत। इसके बनाने का तरीका नोट फरमा लें। हाँ, नंबर 5 भी नोट फरमा लें, इसका एक और जुज़ भी है। नंबर 5 शरबत सेब 1 तोला। बनाने का तरीका: सबसे पहले 3 माशा करवंजी का पाउडर बनाकर सिक्का गाय में मिलाकर मरीज़ को चटाएं। मरीज़ को चटाने के बाद फिर घूंट ठंडा पानी मरीज़ को पिलाते रहें। अगर आप ठंडा पानी मरीज़ को पिलाते रहेंगे, ये मरीज़ के लिए मुफीद होगा। करवंजी चटाने से पहले दोनों शानों पर सिंगिया भी लगवा सकते हैं। फिर बकिया करवंजी 2 माशा पाउडर बनाकर और फिर जुन बदस्तर 1 माशा लेकर सबको आपस में मिक्स कर लें।
پھر اس میں شہد ملا کر مریض کو چٹائیں۔ بعد میں شربت سیب بھی 10 گرام ملا کر چٹائیں، یعنی جنب دستر اور کلونجی 2 ماشا شربت سیب میں 10 گرام ملا کر چٹائیں۔ انشاءاللہ العزیز ہر قسم کی ہچکی جو ہے نہ صرف ہچکی میں افاقہ ہوگا بلکہ مکمل صحت یابی حاصل ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ اللہ و شافی، اللہ شفا دینے والا ہے۔ تمام اجزاء جو میں نے بیان کیے ہیں نسخے کے، یہ نہایت ہی ایمانداری اور خلوص نیت سے بیان کیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو اس سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر پر آپ لوگوں سے التماس ہے میرے اس سچے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، بیل کے بٹن کو دبا کر اس سچے چینل کی طرف سے آنے والی میری نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بھی حاصل کریں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان سچے نسخوں سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ وما الینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔